खांसी की बॉटल एक ही दिन में खत्म। दिस इज वेरी एडिक्टिव। स्पेशली कोडीन के साथ जितनी भी बॉटल्स होती है जिसमें कोडीन होता है, उसकी एडिक्शन बहुत ज्यादा देखी गई है। इनफैक्ट व्हेन आई वाज वर्किंग इन चंडीगढ़, तो यूनिवर्सिटी के बाहर बहुत सारी बॉटल्स एक पॉलिथीन में पड़ी हुई हमने नॉर्मली देखी है। बहुत से लोग कोडीन डिपेंडेंट हो जाते हैं। अगर आपको खांसी है तो घर पे शहद और गर्म पानी से ज्यादा इफेक्टिव कुछ भी नहीं है। अगर फिर भी आपको परसिस्टेंट कफ हो रही है, बेटर कंसल्ट अ डॉक्टर।